Welcome. Now we have taken in last lecture the differentiation and its application in physics. In this module we will take integration and its application in physics. Integration is the process of summation. Integration is basically the process of summation. We sum up the function over the given interval. And also integration is the reverse process of differentiation. If you integrate the function under proper limits, you will get the function which was differentiated. Now, sign of integration is this. Sign of integration is this, and integration is divided in two categories. One, indefinite, and second, definite integrations. Okay, so here the sign of integration represents the process of summation. Means you are summing up the given function in the given interval. Now if you write A here and B here, then this becomes the integration is performed in the limits of A to B, means A is lower limit and B is upper limit. So first we will see the process of indefinite integration, and then we will perform definite integration, and in third case we will use the application of integrations. There are certain formulas which are required in integration. And first formula is integration of x to the power n dx. X to the power n is algebraic function and dx is operator. Now this becomes x to the power n plus 1 upon n plus 1 plus a constant c. In the process of integration, a constant c appears in the equation, and if you differentiate this total, you will get x to the power n. If you differentiate this total, because d by dx of a constant is 0, and if you differentiate this, then you will get this function. For example, we can take d by dx of x to the power n plus 1 upon n plus 1 plus a constant c is equal to d by dx of x n plus 1 upon n plus 1 plus, this is 0, d by dx of constant is 0. Now you can write this as n plus 1 minus 1 whole divided by n plus 1. Ye wala n plus 1 aage niche, to ye cancel ho gaya, x to the power. ये कैंसिल हो गया, बचा क्या x टू द पावर. सो दैट्स व्हाई इंटीग्रेशन इज कॉल्ड रिवर्स प्रोसेस ऑफ डिफरेंशिएशन. सो वी हैव गॉट दिस, एंड इन जनरल यू कैन राइट लाइक दिस, इंटीग्रेशन ऑफ एफ एक्स डी एक्स इज इक्वल टू स्मॉल एफ एक्स प्लस ए कॉन्स्टेंट सी. And differentiation of d by dx of fx is equal to capital Fx. यानी इसका integration करके ये आता है और इसका differentiation करके ये आएगा. So in general we can write this formula
दैट इज इंटीग्रेशन इज द रिवर्स प्रोसेस ऑफ डिफरेंशिएशन. और जब इस कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन करेंगे तो क्या होगा, ये कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगा एंड यू विल गेट दिस कैपिटल एफएक्स हियर. क्लियर? नाउ नेक्स्ट फार्मूला, दिस वाज द फर्स्ट फार्मूला. सेकेंड फार्मूला, इनिशियली वी आर टेकिंग बेसिक फार्मूलाज फॉर द इंटीग्रेशन बिकॉज आवर कंसर्न इज फॉर बेसिक फार्मूलाज. नाउ सेकेंड फार्मूला, इफ एफ एक्स एंड जी एक्स, एफ एक्स एंड जी एक्स आर टू फंक्शंस ऑफ एक्स, देन इंटीग्रेशन ऑफ एफ एक्स प्लस जी एक्स इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ एफ एक्स डी एक्स प्लस इंटीग्रेशन ऑफ जी एक्स डी एक्स. मीन्स क्या करते हैं, दोनों का इंटीग्रेट करते हैं अलग अलग. मीन्स यहां इंटीग्रेशन किया इन दोनों फंक्शंस के सम का, और इनको अलग अलग इंटीग्रेट कर सकते हैं अंडर द गिवन लिमिट्स, अगर डेफिनेट की बात आती है. और अगर इनडेफिनेट की बात आती है तो हम यहां कॉन्स्टेंट टर्म अपीयर कर देंगे इंटीग्रेशन करने के बाद. नाउ थर्ड वन, इफ देयर इज अ कॉन्स्टेंट टर्म दैट इज सी ऑफ एफ एक्स, सी ऑफ एफ एक्स, सी एफ एक्स मीन्स जैसे मान लीजिए 5 times x^n, तो क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ सी एफ एक्स डी एक्स इज इक्वल टू सी आउटसाइड द ब्रैकेट एफ एक्स डी एक्स, यानी जो होगा उसको बाहर ले लेंगे ब्रैकेट के. ठीक है, तो ये तीन बेसिक फॉर्मूले हैं जिनको अभी हम यूज करेंगे. सो वी हैव डन 3 formulas. नाउ डिपेंडिंग ऑन दीज फार्मूलाज लेट अस टेक फ्यू एग्जाम्पल्स. फर्स्ट वन, दैट y इज इक्वल टू 5x^2 एंड यू आर इंटीग्रेटिंग, this is question 1, integrating y dx, the y function, y ki value rakhenge hum 5x^2 dx. ab abhi humne pehle kiya c times fx, to ye 5 bracket ke bahar aa gaya x square dx which is equal to 5 x^2 + 1 / 2 + 1 plus a constant c. That is 5x³/3 plus a constant c. ये किसकी वैल्यू है, इंटीग्रेशन ऑफ 5x² dx. चेक कर लीजिए y का फॉर्मूला, 5 अपनी जगह ही रह गया, x² था x^2, और जो इंटीग्रेशन का फॉर्मूला हमने यूज किया x^n dx इज इक्वल टू x^n + 1 / n + 1. n 2 है, 2 + 1 / 2 + 1 डिनोमिनेटर में आया, तो क्या हो गया x³/3. सो दिस इज बेसिक फॉर्मूला. नाउ सेकेंड वन, वी आर टेकिंग सेकेंड वन, एंड दिस इंटीग्रेशन इज यूज्ड मेनी टाइम्स इन फिजिक्स. फॉर एग्जांपल 1 / x² dx, this is question number 2, 1 / x² dx. ये फार्मूला ग्रेविटेशन में भी यूज होगा. ग्रेविटेशन में सर ने जो पोटेंशियल एनर्जी डिराइव किया होगी, पोटेंशियल डिराइव किया होगा, वो इसी इंटीग्रेशन की हेल्प से डिराइव होगा. ठीक है, अब इसको हम लिख सकते हैं x - 2 dx. 1 / x² dx can be written as x^-2 dx, which is equal to x^-2 + 1 / -2 + 1 plus a constant c. क्या क्या result? Integration of 1 / x² dx is equal to -(1/x+). This is an important derivation from physics point of view. This is a very simple one from mathematics point of view, but this is very important from physics point of view. You will use this integration many times in physics.
So try to understand. Once again, I am repeating. 1 upon x square can be written as x to the power minus 2. X to the power minus 2 plus 1 upon minus 2 plus 1 plus a constant c. X to the power minus 2 plus 1, that is minus 1. X to the power minus 1 ho jayegi. और यहां नीचे क्या हो जाएगा, माइनस वन प्लस वन, तो माइनस वन हो गया. ये माइनस वन यहां माइनस ले लिया. एंड एक्स टू द पावर माइनस वन कैन बी रिटन एज वन बाई एक्स. एक्स टू द पावर माइनस वन कैन बी रिटन एज वन बाई एक्स. क्लियर? सो दिस इज वन ऑफ द इंपॉर्टेंट इंटीग्रेशंस इन फिजिक्स विच वी परफॉर्म. नाउ लेट अस टेक थर्ड एग्जाम्पल. Let y is a function, which is given as 4x square plus 2x plus 3. What happens? Integration of y dx is equal to integration of 4x square plus 2x plus 3 dx. Clear? Now, we can separate these functions. That is, 4 times integration of x square dx plus 2 times integration of x dx plus integration of 3 times integration of dx. अब ये आपके लिए नया होगा. इस dx को पहले हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, बाकी इसको आप सॉल्व कर सकते हैं. इसको हम सॉल्व कर सकते हैं यहां सेपरेट वो बना के. देखिए यहां 1 है. Here it is written as 1 dx. Dx can be written as 1 dx. And 1 can be written as x to the power 0. 1 ko x to the power 0 hum likh sakte hain. And integration of x to the power 0 dx is equal to x to the power 0 plus 1 upon 0 plus 1 plus a constant c, that is x. Plus c. X plus c hai. Theek hai? अब सारे इंटीग्रेशंस में एक कांस्टेंट टर्म अपीयर करेगा. मान लीजिए इसमें c1 है, इसमें c2 है, इसमें c3 है, और सबको हमने जोड़ लिया. c1 plus c2 plus c3 is equal to capital C. यानी इन सब में सिर्फ एक कांस्टेंट हम देते हैं और वो टोटल इक्वेशन में एक ही होता है. दैट इज समेशन ऑफ द कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशंस ऑब्टेंड इन फर्स्ट इंटीग्रल, सेकंड इंटीग्रल एंड थर्ड इंटीग्रल. ओके, now here we can solve 4 x to the power 2 plus 1 upon 2 plus 1 plus 2 x to the power 1 plus 1 upon 1 plus 1 is equal to 3. Sorry, this is plus, now equal to 3 x to the power 0 plus 1 upon 0 plus 1 plus a constant c. Now again we can write this is 4 x cube by 3 plus 2 x square by 2 plus 3x plus a constant c. Clear? So this is method of integration, and we will need this approach कि function time का ऐसे दिया हो और हम उसको integrate करेंगे. Clear? Now next thing. So these were the applications of first three formulas what we have done. There are other formulas also. I am writing few formulas on the board and you have to learn those formulas. It might happen that they will not be used in physics in general course of structure, but they can be used for typical questions in competitive exams. So you must know the approach, how we use the applications of different formulas and their practical adaptability in physics. So I am writing few more formulas for you. So please try to learn those formulas. So these are few more formulas for the integration, and I will let these formulas know. Now first one is integration dx. I have performed earlier. That is, 1 can be considered as x to the power 0. And second one is dx by x, which is equal to log x base c plus a constant c.
Then sixth one is integration of cos x dx is equal to sin x plus a constant c. Then integration of sin x dx is equal to minus cos x plus c. Eighth one, integration of sec square x dx is equal to tan x plus c. Integration of cos x square dx is equal to minus cot x plus c. Integration of sec x tan x dx is equal to sec x plus t. Now you can see from all the formulas that the quantity which is written on the right side, if it is differentiated, then we can get this quantity. Quantity on the right hand side, if it is differentiated, then we can get quantity on the left hand side. And it is according to the postulate that integration is the reverse process of differentiations. So these are few formulas which you might need. But there are only first three formulas which are basic formulas which are needed in physics for solving different type of questions. Now let us take application. Let us take the application of the different formulas in physics. So this is application of integration in physics. Now see here, we know that velocity is equal to dx by dt. ये हम use कर चुके हैं पहले हम use कर चुके हैं. And acceleration is equal to dv by dt. ये भी हम use कर चुके हैं पहले. X velocity is equal to rate of change of displacement and acceleration is equal to rate of change of velocity. X जो function हमने माना है वो displacement function माना. अब इसी को अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाएगा, दैट इज dx इज इक्वल टू वी डी टी, दिस इज थर्ड. और अगर इंटीग्रेट करें हम इसको तो इंटीग्रेशन ऑफ dx इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ वी डी टी. अब इसको इंटीग्रेट कर लें, यानी वेलोसिटी फंक्शन अगर पता हो और हमें डिस्प्लेसमेंट फंक्शन निकालना हो तो हम इंटीग्रेशन का प्रोसेस यूज करेंगे. और वेलोसिटी फंक्शन पता हो और हमें एक्सेलेरेशन निकालना हो तो हम डिफरेंशिएशन प्रोसेस यूज करेंगे. यानी अगर हमें आगे जाना है देन वी विल यूज डिफरेंशिएशन, और पीछे आना है देन वी विल यूज इंटीग्रेशन. इफ यू हैव टू मूव इन फॉरवर्ड डायरेक्शन देन वी विल यूज द प्रोसेस ऑफ इंटीग्रेशन, एंड इफ we will move in backward direction then we will use the process of integration. Now so this is equation 4. Now similarly we can write for acceleration a is equal to dv by dt, or a dt is equal to dv, or we can say dv, integration of dv is equal to integration of a. और a क्या होगा, acceleration function होगा. अगर acceleration function आपको पता है तो उसको time के respect में integrate कर लीजिए, then you can get the velocity function. लेकिन condition क्या है, acceleration function must be the function of time. Acceleration function must be the x, that is function of time. यानी ये acceleration time dependent होना चाहिए, भले ही t की power 0 अगर constant होगा तो t की power 0 हो जाएगी. We will take these examples. Now these were the method of using the integration in physics. Now we will take the process of integration under the definite integral form. Just see here. Definite integral क्या होता है? Definite integral वो integration होता है जिसमें lower limit और upper limit provided होती है.
यानी हम इंटीग्रेशन या समेशन दिए हुए इंटरवल में करते हैं. वी परफॉर्म द इंटीग्रेशन अंडर द गिवन इंटरवल. सो डेफिनेट इंटीग्रेशन इज इंटीग्रेशन ऑफ एफ एक्स स्मॉल एफ एक्स डी एक्स अंडर ए टू बी वेयर ए इज लोअर लिमिट लिमिट एंड बी इज अपर लिमिट. ए लोअर लिमिट है और बी अपर लिमिट है. मान लीजिए इसका इंटीग्रेशन कैपिटल एफ एक्स आता है प्लस ए कॉन्स्टेंट सी आता है. कैपिटल एफ एक्स प्लस ए कॉन्स्टेंट सी. अब यहां पर हम लिमिट ऐसे इंपोज करेंगे यानी यहां ए लिखेंगे यहां बी लिखेंगे. लिख लिया. अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हम एक बार सबसे पहले अपर लिमिट लिखेंगे दैट इज एफ ऑफ बी प्लस ए कॉन्स्टेंट सी माइनस एफ ऑफ ए प्लस ए कॉन्स्टेंट सी. यानी एक बार एक्स की जगह पर बी लिखेंगे और एक बार एक्स की जगह पर ए लिखेंगे. हमने लिख दिया तो क्या हो गया एफ ऑफ बी प्लस सी माइनस एफ ऑफ ए माइनस सी. इट बिकम्स एफ ऑफ बी माइनस एफ ऑफ ए और कांस्टेंट फ्रेंड कैंसिल हो जाता है. इन्हें दोनों में कांस्टेंट सेम रहा. तो डेफिनेटली इन नटशेल वी कैन से इंटीग्रेशन ए टू बी एफ ऑफ एक्स डी एक्स इज इक्वल टू एफ ऑफ बी माइनस एफ ऑफ ए. ये होता है डेफिनेट इंटीग्रेशन यानी कि दिए हुए इंटरवल में अंडर प्रॉपर लिमिट्स दैट इज अंडर द लोअर लिमिट एंड अपर लिमिट वी विल परफॉर्म दिस इंटीग्रेशन. वी विल पुट द वैल्यूज ऑफ इंटीग्रेशन लाइक दिस देन वी विल गेट द रिजल्ट. अब ये ध्यान दीजिए यहां एफ अलग है यहां एफ अलग है. दोनों में फर्क क्या है. ये ओरिजिनल फंक्शन जो हमने लिया है और ये कैपिटल एफ एक्स जो फंक्शन था ये इंटीग्रेट करने के बाद आया. तो हम ए और बी जो वैल्यूज रखेंगे वो किसमें रखेंगे जो इंटीग्रेट करने के बाद आया है. सो वी विल पुट द वैल्यूज ऑफ लोअर लिमिट एंड अपर लिमिट इन द फंक्शन विच हैज बीन ऑब्टेन्ड आफ्टर डिव इंटीग्रेटिंग विच हैज बीन ऑब्टेन्ड आफ्टर इंटीग्रेटिंग दिट स्मॉल एफ एक्स. ये स्मॉल एफ एक्स को इंटीग्रेट करने के बाद जो फंक्शन आया है उस फंक्शन में इस लोअर और अपर लिमिट को रखेंगे. किस तरह रखेंगे इस तरह रखेंगे. यानी फाइनल रिजल्ट आपका क्या है ये. अब इसको अप्लाई करके देखते हैं. एक सिंपल सा क्वेश्चन लेते हैं जिसपे अप्लाई कर लेते हैं. देखिए मान लीजिए क्वेश्चन वन यू हैव टू फाइंड आउट इंटीग्रेशन ऑफ 1 टू 2 x dx 1 टू 2 x dx. ए सिंपल सा क्वेश्चन लिया है तो पहले हम इसका इंटीग्रेशन लिखेंगे x पावर 1 प्लस 1 अपॉन 1 प्लस 1 एक बड़ा ब्रैकेट 1 और 2 यहां लिख दिया हमने तो क्या हो गया ये x स्क्वायर बाई 2 1 टू 2. अब एक बार x की जगह पे हम क्या लिखेंगे 2 स्क्वायर अपॉन 2 माइनस 1 स्क्वायर अपॉन 2. यानी एक बार हमने x की जगह पे 2 रखा दोबारा हमने x की जगह पे 1 रखा. अब ये क्या हो गया 4 बाई 2 माइनस 1 बाई 2 दैट इज 2 माइनस 1 बाई 2 दैट इज 3 बाई 2. So 3 by 2 is the result which we will get after performing this integration x dx under the limit 1 to 2 where 1 is lower limit and 2 is upper limit. Clear? So this is what we find out in the definite integration. Now let us apply
the definite integration which are in the form of, that is function of function and sum of different functions. Sum of different functions means it is given as, let fx is equal to fx is equal to 2x square plus 3x plus 1. So क्या हुआ, it is in the form of summation. कुछ नहीं करना है, सिमिलर वे में बढ़ना है और इसकी जो लिमिट्स हैं, लिमिट्स आपको 0 टू 1 में परफॉर्म करनी है, जिससे थोड़ा और इजी हो जाए, 2x स्क्वायर प्लस 3x प्लस 1 dx. अब पहले हम इंटीग्रेट कर लेते हैं और डायरेक्ट इंटीग्रेशन में लिखूंगा, फार्मूला आप मिला कर देखिएगा, ट्वाइस x क्यूब बाय 3 प्लस 3x स्क्वायर बाय 2 प्लस x. कॉन्स्टेंट टर्म हम नहीं लिखेंगे क्योंकि हमने देख लिया कॉन्स्टेंट टर्म कैंसिल हो जाएगा. अब यहां पे कैपिटल ब्रैकेट लगा दिया हमने 0 टू 1, तो एक बार 1 रखेंगे इसकी वैल्यू तो क्या हो जाएगा, 2 बाय 3 प्लस 3 बाय 2 प्लस 1 एक ब्रैकेट में हो गया माइनस, x की वैल्यू 0 रखेंगे तो सारे टर्म 0 हो जाएंगे. मैंने इसीलिए 0 लिया था जिससे कैलकुलेशन इजी हो. ठीक है, 2 बाय 3 प्लस 3 बाय 2 प्लस 1 ऐड किया, एलसीएम आया 6, 3, 2 जा 6, 4, 2, 3 जा 6, 9 प्लस 1, सॉरी प्लस 6, बिकॉज एलसीएम इज 6, दैट इज 19 बाय 6 इज द वैल्यू, 19 बाय 6 इज द वैल्यू विच वी हैव ऑब्टेन्ड बाय परफॉर्मिंग इंटीग्रेशन ऑफ दिस फंक्शन अंडर द लिमिट्स 0 टू 1. यू कैन चेक द कैलकुलेशन. And this answer is correct subject to realization of your calculations. Now, come to application of integration. And I am writing first question. If velocity is equal to 2t plus 10, this is a velocity function, 2t plus 10, then find displacement function given displacement is 20 meter at t is equal to 0, then t is equal to 0 for displacement 20 meter. चलिए देखते हैं, v can written as dx by dt which is equal to 2t plus 10 जो दिया है क्वेश्चन, हमने क्रॉस मल्टीप्लाई किया dx लिखा. ठीक है, dx is equal to 2t plus 10 in bracket dt. आप दोनों तरफ इंटीग्रेट कर देंगे, यहां इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा ये, अब हमको टाइम दिया हुआ है तो पहले हम इनडेफिनेट इंटीग्रेशन परफॉर्म करेंगे, दैट इज इंटीग्रेशन ऑफ 1 dx x हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा 2 t स्क्वायर बाय 2 प्लस 10 t प्लस ए कॉन्स्टेंट c. आगे चेक कर लीजिए, 10 dt क्या होगा, 10 t आ जाएगा. पहले इनको दोनों को ऐसे कर लीजिए, इंटीग्रेशन ऑफ 2t dt प्लस इंटीग्रेशन ऑफ 10 dt, 10 dt 10 बाहर आ जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ 1 dt t होगा. अब ये फंक्शन आ गया लेकिन इसमें कांस्टेंट है. अब आते हैं क्वेश्चंस के सेकंड लाइन पे, सेकंड लाइन पे आते हैं, दिया है एट t इज इक्वल टू 0 x इज इक्वल टू 20 मीटर, तो इसी फार्मूले में t 0 रखिए तो x क्या हो जाएगा, t 0 रखने पे ये दोनों टर्म 0 हो जाएंगे. ठीक है, तो ये 20 मीटर हो गया एट t 0 प्लस 0 प्लस c, तो c की वैल्यू कितनी आ गई 20. अब हमारा जो एक्चुअल फंक्शन हुआ यानी डिस्प्लेसमेंट फंक्शन x इज इक्वल टू
2t square का 2 cancel हो जाएगा, this becomes t square plus 10t plus 20. This is actual displacement function. तो differentiation में हमने क्या किया था? Differentiation में हमने displacement function हमको पता था, हमने velocity function निकाला, velocity function पता था, हमने acceleration function निकाला, यानी हम forward गए, और integration में हम क्या कर रहे हैं? Backward आ रहे हैं, यानी velocity function पता था हमको, और हम displacement function निकाल रहे हैं, ठीक? अब इसी को, इसी function को अगर आप differentiate कर देंगे, तो definitely हमको velocity function मिल जाएगा, ठीक है? इसी function को अगर आप differentiate करेंगे, तो we will get velocity function. चेक कर लीजिएगा, यू कैन चेक इट. नाउ टेक नेक्स्ट क्वेश्चन. अब दोनों का कंबाइंड क्वेश्चन हम लेते हैं, यानी डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन का, और थोड़ा सा क्वेश्चन में चेंज कर देते हैं, 2t स्क्वायर प्लस 10t प्लस 20 ऐसे कर देते हैं. देन फाइंड डिस्प्लेसमेंट फंक्शन, 20 मीटर एट t इज इक्वल टू 0, इसको ऐसे ही रहने दें, एंड acceleration of the body at t is equal to 1 second. यानी इसमें आपको क्या निकालना, displacement भी निकालना और acceleration भी निकालना. अब displacement निकालने के लिए directly you can write integration of dx is equal to integration of 2t square plus 10t प्लस 20. ये फर्स्ट हो गया. नाउ यू कैन राइट हियर एज एक्स 2t स्क्वायर 2t क्यू अपॉन 3 प्लस 10t स्क्वायर बाय 2 प्लस 20t प्लस ए कांस्टेंट सी. मैंने डायरेक्ट इंटीग्रेशन लिख दिया और फॉर्मूला वही लग रहा है, x इज पावर n dx इज इक्वल टू x पावर n प्लस 1 अपॉन n प्लस 1, ठीक? अब ये आ गया, अब देखिए c आ गया यहां से, फिर हमें c की वैल्यू निकालना पड़ेगा. c की वैल्यू निकालने के लिए कंडीशन ऑलरेडी दी हुई है, t is equal to 0, वही कंडीशन हमने यूज कर ली, तो t 0 किया सब, तो c क्या है, x की वैल्यू क्या है, 20, यानी c is equal to 20. अब c is equal to 20 जब आ गया तो हम लिखेंगे दिस इज 2t क्यूब बाय 3 प्लस 5t स्क्वायर प्लस 20t प्लस 20 इज रिक्वायर डिस्प्लेसमेंट फंक्शन, यानी जो वेलोसिटी फंक्शन दिया है ये, इसके करेस्पॉन्डिंग जो डिस्प्लेसमेंट फंक्शन होगा वो ये होगा. क्लियर? नाउ कम टू सेकेंड पार्ट ऑफ द क्वेश्चन. कम टू सेकेंड पार्ट ऑफ द क्वेश्चन वेयर यू हैव टू फाइंड आउट एक्सेलरेशन. नाउ वेलोसिटी इज गिवन एज 2t स्क्वायर प्लस 10t प्लस 20, यानी हमें आगे जाना है, तो आगे जाने के लिए क्या करेंगे, डिफरेंशिएशन परफॉर्म करेंगे, बिकॉज a इज इक्वल टू dv बाय dt. डिफरेंशिएशन परफॉर्म करेंगे तो क्या हो जाएगा, 2 इंटू 2 e टू द पावर 2 माइनस 1, मैं पूरा लिख रहा हूं, 20 इंटू 1 इंटू 2 टू द पावर 1 माइनस 1 प्लस 0, तो क्या हो गया, 4 टी 2 माइनस 1 1 प्लस टी 1 माइनस 0 दैट इज 20. तो क्या होगा, एक्सेलरेशन फंक्शन क्या आ गया, 40 प्लस 20, 40 प्लस 20 क्योंकि हमने डिफरेंशिएट करके निकाला, और किस टाइम पर निकालना है, 1. एक्सेलरेशन ऑफ द बॉडी एट टी इज इक्वल टू 1 सेकंड, तो डायरेक्टली क्या करेंगे, ए इज इक्वल टू 4 इंटू 1 प्लस 20 दैट इज 24 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, 24 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. नाउ आई विल गिव वन क्वेश्चन, बट यू हैव टू फ्रेम थ्री डिफरेंट क्वेश्चंस फ्रॉम द सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन बाय चेंजिंग द डाटा. सो लेट अस राइट क्वेश्चन टू. डिस्प्लेसमेंट फंक्शन इज टी टू द पावर 4 माइनस 20 टी प्लस 20.
ये डिस्प्लेसमेंट फंक्शन है. यू हैव टू कैलकुलेट कैलकुलेट एक्सेलरेशन एंड वेलोसिटी एट t is equal to 2 seconds. One question. Question number 2. This is question number 3. If velocity is 4t cube minus 20, then calculate displacement function given x is equal to 50 meter at t is equal to 2 seconds. थोड़ा सा चेंज कर दिया इसमें. अब t 0 नहीं रखेंगे, t 2 रख देंगे, फिर c की वैल्यू कैलकुलेट कर देंगे. नाउ अब जो भी वैल्यू आएगी, c की पॉजिटिव नेगेटिव जो भी आएगी वैल्यू, आप वहां रखेंगे. दीज आर टू क्वेश्चंस. नाउ यू हैव टू फ्रेम टू मोर क्वेश्चंस डिपेंडिंग ऑन दिस टाइम. सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. स्टे ट्यून्ड, लर्न द फॉर्मूलास, देन परफॉर्म द इंटीग्रेशंस एंड डिफरेंशिएशन. दैट विल बी बेनिफिशियल फॉर यू. थैंक्स.